ये लड़के की कहानी बहुत समय पहले एक घना जंगल था जहाँ एक छोटा लड़का अर्जुन अपने माता पिता के साथ रहता था। उसका घर लकड़ियों से बना था और वो जंगल के पेड़ों पक्षियों और जानवरों का अच्छा मित्र था। अर्जुन हर दिन सुबह उठकर झरने से पानी भरता, फल तोड़ता और जंगल की सफाई करता। एक दिन जंगल में आग लग गई, सारे जानवर डर के मारे भागने लगे। अर्जुन ने हिम्मत नहीं हारी, उसने झरने से पानी भर भर कर आग बुझाने की कोशिश की। कुछ ही देर में गांव के लोग भी आ गए और सबने मिलकर आग पर काबू पाया। जंगल के जानवरों ने अर्जुन को धन्यवाद कहा। उसके इस साहस और प्रेम ने जंगल को बचा लिया। तब से अर्जुन को वन का रक्षक कहा जाने